आज हमारे साथ पेशेंट आए हैं जो कि झारखंड से आए हैं। मैम खुद बताएंगे मैम क्या प्रॉब्लम थी आपको, कहाँ से आए हैं आप पहले बता दीजिए। झारखंड से आए हैं। झारखंड से आए हैं, तो आपको क्या प्रॉब्लम थी? प्रॉब्लम था कि मतलब शरीर में दर्द होता था, चलने में चल नहीं पाते थे। हाँ। और सेंसेशन नहीं था। सुन्नपन रहता हाँ, था। सुनापन रहता था। तो आपको यहाँ पे आप अपने रिलेटिव हाँ, आपके मेरी बहन बताई, तो हाँ। उसके जरिए हम आए हैं। उन्होंने भी, आपकी सिस्टर ने भी यहाँ पे हाँ। ट्रीटमेंट लिया है। इनकी सिस्टर ने भी यहाँ पे शोल्डर फ्रोजन का ट्रीटमेंट लिया, वो ठीक हो गई थी। तो फिर मैम को बताया, तो फिर मैम यहाँ पे आई ट्रीटमेंट कराने। आज आपकी कौन सी विजिट है? 4 विजिट है। चौथी विजिट है। अभी आपको पहले से कितना आराम है? 90% हो गया। पहले से इनको 90% आराम है, चौथी विजिट है। हाँ। और